हेलो फ्रेंड्स एंड माय डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक्नो मास्टर अभिषेक में। सो गाइस, इन दिस वीडियो आई एम गोइंग टू डिस्कस अबाउट द चैप्टर 2 पार्ट 6। बेसिकली हमने चैप्टर 2 स्टार्ट किया था, जिसके पार्ट 1 से लेके पार्ट 5 तक की वीडियोस ऑलरेडी डाल रखे हैं, जिसमें काफ़ी चीज़ें हमने डिस्कस की थी। तो स्टूडेंट्स, ये चैप्टर अबाउट टू कंप्लीट है। अगर प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो उसको ज़रूर देखें, फिर इस वीडियो पे आएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स, विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो सबसे पहले स्टूडेंट, इस वीडियो में हम डिस्कस जो करेंगे दैट इज कॉल्ड एज सीएनसी एक्सिस ड्राइव एंड ड्राइव मोटर्स। तो बेसिकली सीएनसी एक्सिस ड्राइव एंड ड्राइव मोटर से क्या तात्पर्य है, क्या मतलब उसका निकल रहा है कि बेसिकली हमने पीछे सीखा था कि जब हम सीएनसी में मशीन्स जो होती हैं, जो मूवमेंट होता है, उसमें हमने कोऑर्डिनेट सिस्टम देखा था। तो कोऑर्डिनेट यानी कि निर्देशांक के आधार पे हमने देखा था जो मूवमेंट होता है किसी मशीन में एक्स वाई और जेड डायरेक्शन में। तो जो एक्सिस में मूवमेंट हो रहा है, यानी कि सीएनसी का जो एक्सिस में ड्राइव हो रहा है, उसको उसके बारे में हमने डिस्कस करना है। तो कौन कौन से उसमें इक्विपमेंट लगे होते हैं, कौन कौन सी ड्राइव लगी होती है जिसकी सहायता से एक्सिस में मूवमेंट होता है, उस एक्सिस के अलोंग उस एक्सिस के सापेक्ष मूवमेंट होता है, तो हम बेसिकली डिस्कस करेंगे। तो जो सीएनसी मशीन के एक्सिस होते हैं, जैसे एक्स हो गया, वाई हो गया, जेड एक्सिस हो गया, उसको कौन कंट्रोल करता है? कुछ ड्राइव्स होते हैं जिसकी सहायता से उन एक्सिस में मूवमेंट या उन एक्सिस को कंट्रोल किया जा सकता है कि उन एक्सिस में इतना मूवमेंट होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, और ये बेसिकली एक्सिस का जो मेन रोल है वो आप आगे भी पढ़ेंगे। जब मैं पार्ट प्रोग्रामिंग के वीडियोस डालूंगा तो पार्ट प्रोग्रामिंग में आपको और अच्छे से समझ में आएगा। तो एक्सिस, जो सीएनसी मशीन के एक्सिस हैं उनको कंट्रोल कौन कर रहा है? ये 4 टाइप के ड्राइव्स जो होते हैं उनको कंट्रोल करते हैं बेसिकली। तो नंबर 1 है बेल्ट एंड पुली ड्राइव, चेन एंड स्प्रॉकेट ड्राइव, रैक एंड पिनियन ड्राइव, लीड स्क्रू ड्राइव या लेड स्क्रू ड्राइव भी बोल सकते हैं इसको। तो बेसिकली ये कुछ नया नहीं है स्टूडेंट्स, ये ऑलरेडी आपने ये ड्राइव पढ़ रखे हैं। तो वही ड्राइव्स हम सीएनसी मशीन्स पे भी यूज़ करते हैं, बेल्ट और पुली की सहायता से या फिर चेन स्प्रॉकेट की सहायता से मूवमेंट जो होता है। ये सारे ड्राइव्स हैं जिसकी सहायता से एक्सिस में मूवमेंट होता है। ये ऑलरेडी आप पढ़ चुके होंगे पीटी में भी कि कैसे कैसे मूवमेंट होता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करने वाले हैं बेल्ट एंड पुली ड्राइव की बात कर लेते हैं। तो बेल्ट एंड पुली ड्राइव, जैसे आपने बहुत जगह बेल्ट एंड पुली ड्राइव देखा होगा। तो जैसे आपकी कभी अगर आपने आटा की चक्की देखी है तो वहाँ पे बेल्ट पुली ड्राइव लगा होता है आपका। तो एक पुली होगी और 2 पुलियाँ यूज़ करते हैं और साथ ही साथ उसमें बेल्ट यूज़ करते हैं। मोटर में भी लगा होता है बेल्ट पुली ड्राइव। तो इस तरीके से बहुत सारी जगह आप बेल्ट पुली ड्राइव देख सकते हैं। तो ये ऐसे ही लेथ मशीन में या सीएनसी मशीन में भी हम बेल्ट पुली ड्राइव का यूज़ करते हैं। सो दिस इज़ अ हाई कैपेसिटी ड्राइव सिस्टम। मतलब क्या हुआ कि इसकी जो सामर्थ्य होती है बहुत ही अधिक होती है, जिसकी क्षमता भी होती है अप टू 90% होती है। ठीक है, तो इसकी एफिशिएंसी कितनी होगी स्टूडेंट्स? अप टू 90%। एंड इट इज़ यूज्ड इन लाइट मशीन्स वेयर कटिंग फोर्स आर लेस। ये क्योंकि थोड़ा सा बल्कि ज़्यादा नहीं होता, इसलिए ये लाइट मशीन के लिए यूज़ किया जाता है, क्योंकि बेल्ट के टूटने के ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं अगर हम ज़्यादा फोर्स या ज़्यादा बल वाली मशीनों में यूज़ करेंगे। तो बेसिकली ये कहाँ यूज़ किया जाता है? हल्की मशीन में, जहाँ पे कटिंग फोर्स कम होता है, वहाँ पे इन ड्राइव्स का हम यूज़ करते हैं। अब बेल्ट इज़ यूज टू कनेक्ट द स्टेपर और यू कैन से स्टेपर मोटर विथ एक्सल। तो बेल्ट को हम किससे कनेक्ट करते हैं? स्टेपर मोटर से कनेक्ट करते हैं एक्सल की सहायता से। अब ऑल्सो कनेक्टेड लीड स्क्रू एंड गियर सिस्टम। और बेल्ट को हम किससे? लीड स्क्रू से भी कनेक्ट कर सकते हैं और साथ ही साथ गियर सिस्टम से भी, गियर लगा के भी हम उसको कनेक्ट कर सकते हैं ताकि उसका मूवमेंट हम करा सकें। ठीक है, फिर उसके बाद इट इज़ यूज्ड फॉर लॉन्ग एक्सिस। ये हमेशा ये कह सकते हैं, इसकी एक खासियत भी है कि ये, इसका एडवांटेज है कि लॉन्ग एक्सिस के लिए बेल्ट फ्लेक्सिबल होती है। तो इट इज़ यूज फॉर लॉन्ग एक्सिस बिकॉज बेल्ट इज़ फ्लेक्सिबल। बेल्ट जो है नम्य होती है, इसलिए इसको हम लॉन्ग एक्सिस के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। यानी कि जो डिस्टेंस होगा वो पुली के बीच में वो ज़्यादा होता है। जैसे आपने आटा की चक्की में मशीन में भी देखा होगा कि ज़्यादा डिस्टेंस पे हम पुली लगा के भी यूज़ कर सकते हैं। तो सो इट इज़ फॉर लॉन्ग एक्सिस इट इज़ डिजायरेबल टू इंक्रीज द साइज ऑफ द पुली। अगर हम लॉन्ग एक्सिस में यूज़ कर रहे हैं तो हमको ये ज़रूरत होती है कि हम पुली की साइज़ को बढ़ा दें, जो कि
कि बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है, कॉम्प्लिकेटेड भी होता है। तो इसलिए बेल्ट एंड पुली ड्राइव बहुत ही ये कह सकते हैं कि ज़्यादा एफिशिएंट नहीं होती है कि हर जगह उसको यूज़ किया जा सके, क्योंकि ये फोर्स भी कम सहन कर सकती है और लाइट मशीन्स में ही इसका यूज़ किया जाता है। तो बेसिकली आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टूडेंट डायग्राम में आपने पढ़ा भी होगा बेल्ट पुली ड्राइव। तो दो पुलीज यूज़ कर रहे हैं हम, यहाँ देख सकते हैं। ये फिर स्प्रिंग की सहायता से, टेंसर स्प्रिंग है उस पर हमने कनेक्ट कर दिया है एक को। एक साइड आपका क्या होता है, स्टिक जोन होता है, फिर एक साइड क्या होता है आपका स्लिप जोन होता है। तो ये आपका स्लिप जोन है, ये स्टिक जोन है, फिर उसके बाद ये स्लिप जोन है, ये स्टिक जोन है। मतलब यहाँ पे बेल्ट थोड़ा सा ढीली होती है, स्लिप होने के चांसेस होते हैं, फिर उसके बाद यहाँ पे चिपक जाती है पुली से। तो इस तरीके से ऐसे मूवमेंट होगा। हम एक को, एक ड्रिवन होता है एक पुली, एक ड्राइवर होता है। एक को हम शाफ्ट मोटर के शाफ्ट से कनेक्ट कर देंगे, एक को स्टेपर मोटर के शाफ्ट से कनेक्ट करके रन कराएंगे, और जो ड्राइवर है उसको हम किससे कनेक्ट कर देंगे, जो ड्राइव कराएगा ड्रिवन को, इसको हम मोटर के शाफ्ट से कनेक्ट कर देंगे, और इस तरीके से आपका मूवमेंट होता रहेगा। तो होप आप लोग को ये समझ में आ रहा होगा। चलिए अब नेक्स्ट ड्राइव की बात करते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट ड्राइव आपका है चेन एंड स्प्रॉकेट ड्राइव। चेन एंड स्प्रॉकेट ड्राइव में स्टूडेंट्स हम क्या यूज़ करेंगे, जैसे कि हम वहाँ पे बेल्ट यूज़ करते थे, तो हम यहाँ पे बेल्ट ना यूज़ करके स्प्रॉकेट यूज़ करेंगे और आपका चेन यूज़ करेंगे। पुली की जगह हम स्प्रॉकेट यूज़ करेंगे और बेल्ट की जगह हम चेन यूज़ करेंगे। जैसा आपके बाइसिकल में देखा होगा आपने या बाइक्स में, तो उसमें बेल्ट और पुली ड्राइव की जगह हम बेल्ट और चेन और स्प्रॉकेट यूज़ करते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये बेल्ट पुली ड्राइव की ही जैसा होता है, लेकिन एफिशिएंसी जो होती है, इसकी जो क्षमता होती है चेन ड्राइव की, वो कम होती है एज़ कम्पेयर टू बेल्ट ड्राइव। तो देख सकते हैं यहाँ पे ये आपका चेन है। चेन जो है ये कई कड़ियों से, कई लिंक्स से बन के एक चेन बनता है पूरा। ये लिंक्स होते हैं, इसमें इनको कपल किया जाता है। ठीक है स्टूडेंट्स। तो इस तरीके से आपका ये एक चेन ड्राइव बन के तैयार हो जाता है। ये दोनों क्या कहलाते हैं, जिसमें जिसको हम बोलते हैं स्प्रॉकेट। स्प्रॉकेट में दांते कटे होते हैं जिसमें आपका चेन फंसती है। तो ये एक दांतों के यहाँ से यहाँ तक की बीच की दूरी, इसको पिच कहेंगे। इसमें चेन में भी हम पिच देख सकते हैं। पिच बेसिकली क्या होता है, एक सर्टेन पॉइंट टीथ पे ले लिया, फिर दूसरा सर्टेन पॉइंट, वही सेम पॉइंट दूसरे टीथ पे ले लिया, तो वो पिच कहलाएगा आपका। अब स्पेसिंग क्या होती है, दोनों स्प्रॉकेट के बीच की दूरी क्या कहलाती है, स्पेसिंग कहलाती है। तो इसमें बेसिकली ज़्यादा आपको नहीं एक्सप्लेन करना है। तो इस तरीके से आप एक डायग्राम बना के समझा देंगे, थोड़ा सा 2 लाइन लिख देंगे तो आपका काम हो जाएगा, क्योंकि ये ज़्यादातर आप लोग ऑलरेडी पढ़ रखा है। ठीक है। तो चलिए अब आगे बात करते हैं नेक्स्ट ड्राइव की। नेक्स्ट ड्राइव आपका है रैक एंड पिनियन ड्राइव। तो बेसिकली रैक एंड पिनियन ड्राइव स्टूडेंट क्या करता है, ये सर्कुलर मोशन को या रोटेटरी मोशन को लीनियर मोशन में कन्वर्ट करता है। तो ये आपका पिनियन हो गया, ये रैक हो गया। रैक क्या होगा, लीनियर मोशन करेगा, और पिनियन क्या होगा, वो सर्कुलर मोशन करेगा। यानी सर्कुलर मोशन ये करके इसको मूव कराएगा। वो भी कैसे मूव कराएगा, लीनियरली। ठीक है। ये इसके स्लाइड कराएगा, ये कह सकते हैं लीनियर मोशन कराएगा। ठीक है। तो इट इज़ अ रिजिड सिस्टम। ये एक दृढ़ होता है, दृढ़ सिस्टम ड्राइव है, इसीलिए हम इसको लॉन्ग एक्सिस के लिए यूज़ करते हैं, लॉन्ग एक्सिस ड्राइव के लिए, लंबी एक्सिस ड्राइव के लिए। अब रन कराना है रैक एंड पिनियन को, तो उसके लिए हमें अधिक फोर्स की ज़रूरत पड़ती है और अधिक क्षमता की ज़रूरत पड़ती है या सामर्थ्य की ज़रूरत पड़ती है। अगर हमें रैक और पिनियन को रन कराना है तो हमें लार्ज फोर्स और स्ट्रेंथ की ज़रूरत होती है। और पिनियन गियर को हम किससे कनेक्ट करते हैं, इस पिनियन गियर को कनेक्ट करते हैं स्टेपर मोटर से, जो इसको रन कराता है। और जब पिनियन घूमेगा तो आपका रैक जो है उस हिसाब से आगे पीछे मूवमेंट करेगा। तो ये रैक में इसको बोलेंगे हम लीनियर पिच। अगर पिनियन में देखेंगे तो वो कहलाएगी आपकी सर्कुलर पिच। तो ये पिच की रेडियस यहाँ से यहाँ तक हो गई। ये पिच सर्कल डायमीटर खींच लिया है। ये आप ये कह सकते हैं पिनियन पिच सर्कल हो गया। ये रैक पिच डिस्टेंस कहलाती है यहाँ से यहाँ तक। ये इस तरीके से ये डायग्राम होता है रैक एंड पिनियन का। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका 3D डायग्राम दे रखा है मैंने पिक्चर्स के फॉर्म में, तो होप आप लोग को समझ में आ रहा होगा। तो ये घूमेगा यहाँ पे पिनियन, और पिनियन के शाफ्ट को कनेक्ट कर देंगे, कपल कर देंगे हम स्टेपर मोटर से। ये इसको घुमाएगा मोटर जब रन करेगा इलेक्ट्रिसिटी से, तो ये घूमेगा, तो ये इसका मूवमेंट आगे पीछे होगा उसके अकॉर्डिंग। तो इस तरीके से ये ड्राइव कराएगा सिस्टम को। तो रैक एंड पिनियन होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। चलिए स्टूडेंट्स अब आगे बात करते हैं हम।
नेक्स्ट आपका है स्टूडेंट्स लीड स्क्रू। लीड स्क्रू क्या होता है, इस तरीके से देख सकते हैं, दिस इज़ अ लीड स्क्रू। तो लीड स्क्रू इट इज़ अवेलेबल ऑफ डिफरेंट वैरायटी और साइज़, बहुत ही वैरायटी और डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के और कम कॉस्ट में मार्केट में अवेलेबल होता है। तो इट इज़ कनेक्टेड विद द स्टेपर मोटर, इसको स्टेपर मोटर से यूजुअली कनेक्ट करते हैं और इसको ड्राइव करा सकते हैं। तो इस तरीके से देख सकते हैं, इसका जो लीड है उसको हम किसके शाफ्ट से कनेक्ट कर देंगे और ये घूमेगा, इस तरीके से इसका मूवमेंट होगा। तो आपने कई मशीनों में देखा होगा इस तरीके से लीड स्क्रू लगा होता है, ये ऐसे से घूमता रहता है। तो अब आप लोग को ये सारे ड्राइव समझ में आ गया हूँ जो मैंने डिस्कस किए थे। लाइक ये 4 ड्राइव्स हमने डिस्कस कर लिए हैं सीएनसी एक्सिस ड्राइव और ड्राइव मोटर्स में। तो आज के वीडियो में इतना ही, देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में स्टूडेंट्स हम डिस्कस करेंगे अबाउट सम लाइक कूलिंग एंड लुब्रिकेशन। यानी कि अभी तक हमने सारा कुछ पढ़ लिया कि इसको ड्राइव कैसे कराते हैं और साथ ही साथ कैसे मूवमेंट होगा और इसके बेसिक इक्विपमेंट्स कौन कौन से होते हैं, वो सारे हमने पार्ट 5 तक कंप्लीट कर लिया। पार्ट 6 में हमने एक्सेस ड्राइव कंप्लीट किया। अब जो पार्ट 7 होगा नेक्स्ट वीडियो में स्टूडेंट्स हम डिस्कस करने वाले हैं अबाउट कूलिंग और लुब्रिकेशन, बिकॉज कूलिंग और लुब्रिकेशन बहुत ही ज़रूरत होती है जब भी कटिंग होती है किसी मशीन में। तो वहाँ पे हम कटिंग फ्लूइड जिसको हम बोलते हैं लुब्रिकेशन ऑयल, या फिर वहाँ पे हीट ज़्यादा जनरेट हो रही है तो उसको बीच बीच में हम कूलिंग भी करते हैं। एयर कूलिंग से ही काम नहीं चलता है, तो इसलिए हमें उसके बारे में भी पढ़ना है कि कौन कौन से लुब्रिकेंट्स या कौन कौन से कूलिंग फ्लूइड यूज़ करते हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अदरवाइज़ वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, फिर आप लोग भी बोर हो जाते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना ही, और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, और घरों पे रहें, पढ़ाई करते रहें और सीखते रहें। और साथ ही साथ जो भी असाइनमेंट दिए हैं गूगल क्लासरूम में उसको ज़रूर सबमिट करें, उसी के बेसिस पे मैं इवैल्यूएशन होगा आपके इंटरनल मार्क्स का। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।